ਭਾਜੀ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪੱਖਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲੋਹੇ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪੱਤਰੇ ਲਾਏ ਉਹ ਤਰੇਸ਼ਵੇਂ ਕੱਟ ਕੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾਲ ਵੱਧਾ ਹੋਇਆ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਹਿਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਇੱਕ ਥਾਂ ਵੱਧਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਪੱਖਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਜਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ ਫਿਰ ਉਹੀ ਰੁਟੀਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਘੁੰਮਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਚਾਂਸ ਮੁੜ ਕੇ ਘੜੀ ਮੁੜੀ ਉਹ ਹੀ ਮਤਲਬ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਇਹੋ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿਣਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਹਨੂੰ ਦਾਣੇ ਘਟਾਉਣ ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਰੱਖਿਆ ਵੇਖਿਓ ਤੁਸੀਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਆ ਵੇਖੋ ਦਾਣੇ ਘਟਾਤੇ ਆ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਦੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਵੇਖੋ ਚੱਕੀ ਦੀ ਸਪੀਡ ਵੀ ਵੱਧ ਜੂਗੀ ਮੈਦਾ ਬਣ ਗਿਆ ਵਾ ਇਹ ਆਹ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਫੇਰ ਇਹਨੂੰ ਮੀਡੀਅਮ ਸਾਈਜ਼ ਤੇ ਵੀ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਈਜ਼ ਤੇ ਲੈ ਆਉਣਾ ਆਹ ਵੇਖੋ ਫੇਰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਆਂਦਾ ਵਾ ਜੇ ਬਾਈ ਚਾਂਸ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡੰਗਰਾਂ ਦਾ ਮੋਟਾ ਆਟਾ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਹੋਰ ਮੋਟਾ ਕਰ ਦੇਈਦਾ ਵਾ ਬਾਕੀ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਕਿੱਲੀ ਆ ਆਹ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਆ ਆ ਵੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ ਤੇ ਦਾਣੇ ਆਉਣੋਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਆ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਤਾ ਤੇ ਦਾਣੇ ਆਉਂਦਾ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਸੀ ਜਗਾੜ ਪਿਓਰ ਆ ਵੇਖਿਓ ਆ ਵਾਈਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਵਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਖੜਾਕ ਹੋ ਸਕੇ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕੀ ਚੱਲਦੀ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਇਹੋ ਸਭ ਕੁਝ ਚਲਾ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੀ ਪਾਣੀ ਇਹੋ ਤਰਜੇ ਸਭ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖੇ ਤੇ ਵੱਜਣਾ ਇਹੋ ਪਾਣੀ ਇੰਨੀ ਸਪੀਡ ਇਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਪੱਖੇ ਤੇ ਵੱਜਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖਾ ਘੁੰਮਣਾ ਘੜੀ ਮੁੜੀ ਤੇ ਪੱਖੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸੀ ਜਗਾੜ ਏਡੇ ਏਡੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪੱਥਰ ਲਾਏ ਆ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੈਰਿੰਗ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਪੱਥਰ ਤੇ ਪੱਥਰ ਚੱਲ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਆਟਾ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਚੱਕੀ ਚੱਲਦੀ ਰਹੂਗੀ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀਏ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ 35 ਫੁੱਟ ਦਾ 35 ਕਿਲੋ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੱਟਾ ਥੱਲੇ ਨੱਪਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨੀ ਜਾਂ ਚਲਾਉਣੀ ਇਹਦਾ ਗੱਲ ਕਰੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਵੀ ਇਹਦਾ ਸੋਚਿਆ ਜਿਹੜਾ 35 ਕਿਲੋ ਦਾ ਵਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸੁਰਖਾਬ ਟੀਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਮਸ਼ੀਨੀ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਘਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੱਤੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਡੈਮਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਘਰਾਟ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਬਣਾਏ ਗਏ ਸੀ ਤਾਂ ਜੋ ਆਟਾ ਭਿਉਣ ਦੇ ਲਈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਘਰਾਟਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਸਕਣ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਪਿੰਡ ਪਾਰੋਵਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕੀ ਹੈ ਚੱਲਦੀ ਆ ਤੇ ਚੱਕੀ ਦੇ ਜਰੀਏ ਜਿਹੜਾ ਆਟਾ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਇਹ ਕਾਢ ਕੱਢੀ ਗਈ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਟਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਘਰਾਟਾਂ ਦੇ ਜਰੀਏ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਆਟਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਕਣਕ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਜਵਾਰ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਣਕ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੀਵੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਤੇ ਪੀਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਟਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਇਹ ਆਟਾ ਕਾਫੀ ਗੁਣਵੱਤਾ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਤੱਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪੌਸ਼ਟਿਕ ਤੱਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਕੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਚਮਕੌਰ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਘਰਾਟ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਿਖਾ ਦਾਂ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਮੇਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਨਹਿਰ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਨਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਨਹਿਰ ਤੋਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਵਾ ਇਸ ਘਰਾਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੇ ਇਸ ਜਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਵੱਜ ਰਿਹਾ ਵਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਚੱਕੀ ਲਗਾਈ ਗਈ ਆ ਜਿਹੜਾ ਚੱਕੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਵੱਜਦਾ ਵਾ ਪਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਾਣੀ ਵੱਜਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕੀ ਆ ਚੱਲਦੀ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਟ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਪਏ ਹੋਏ ਸਨ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪੂਰਾ ਗੋਦਾਮ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਇਸ ਗੋਦਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਆਟਾ ਭਿਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਨ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਟਰੱਕ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਤੇ ਚਮਕੌਰ ਜੀ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਘਰਾਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਚਾਲੂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਚਮਕੌਰ ਜੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈਡੀਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਇਆ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕੀ ਆ ਦੁਬਾਰਾ ਚਲਾਉਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਅ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮਨ 'ਚ ਆਈਡੀਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਘਰਾਟ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਨਾਲ 24 ਘੰਟੇ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਦੋ ਜਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਕਿ ਘਰ ਪਿਓ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੇ ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ ਚੱਲਣ ਫਿਰਨ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੰਨੇ ਹੋਣ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਘਰਾਟ ਲੈ ਤੇ ਵੀ ਉਹ ਸੁਨਸਾਨ ਪਏ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੇ ਖਰਚਾ ਮੈਂ ਭਰੀ ਜਾਂਦਾ ਜੋ ਵੀ ਭਰਨਾ ਵਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਸਾਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ 24 ਘੰਟੇ ਇੱਥੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਪੂਰੇ 3 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਦੀ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਫਾਲਟ ਪੈਂਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆਣ ਕੇ ਇਸ ਸਾਲ 'ਚ ਪੂਰੀਆਂ ਚੱਕੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਤਜਰਬਾ ਦੇਸੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੇ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਵਾ ਜਿਹੜੀ ਨਹਿਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਉਂਦੀ ਆ ਇਹ ਭਾਅ ਜੀ ਪਿੱਛੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਧੋਪੁਰ ਤੋਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਅਲੀਆਲ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਪਾਣੀ ਮਿਲ ਲਿਆ ਲਾਹੌਰ ਬ੍ਰਾਂਚ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇਸ ਚੱਕੀ ਦੀ ਚੱਕੀ ਕੰਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਇਹ ਭਾਅ ਜੀ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪੱਖਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲੋਹੇ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪੱਤਰੇ ਲਾਏ ਉਹ ਤਰੇਸ਼ਵੇਂ ਕੱਟ ਕੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾਲ ਵੱਧਾ ਹੋਇਆ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਹਿਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਇੱਕ ਥਾਂ ਵੱਧਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ
पत्थर की गल की जाए जो पत्थर वा आटे किरक नहीं आती पत्थर घसदा नहीं है वागुरू ये पत्थर नहीं जो घसदा जो चेर अं हो गए घसद अजे तक घसया नहीं पत्थर खाली खुली चले ज कोई होर चांस कोई रोड़ी आ जाए ज कोई गोली लोहे की इन्होंने कारण करके पत्थर खराब हो जाता वा इन्हों मतलब फिर शुरू ज़्यादा खराब हों नहीं तो इन पत्थर कुछ नहीं हों दस सकते भी किस तरह काम कर दी है चक्की मीडियम साइज से पुराने साइज से लै आना आखो फिर उ लैन था वा जो बाई चांस थोड़ा जा डंगर का मोटा आटा बना तो थोड़ा जा मतलब होर मोटा कर देता वा बाकी आ जी किली आई मैं आप तैयार की आखो इन फड़ लिया तो दाने आने बंद हो गए इनू छड़ता दाने आ भी देसी जुगाड़ प्योर आखो आ वाइब्रेशन नहीं लाया वा कि सू बहर खड़ाक हो सके जी चक्की चलती है कि नहीं चलती बाई चांस बंद हो ही हो पानी बंद है तो सूँ पता हो खड़ाक नहीं आता चक्की बंद है उदा कोई खड़ाक नहीं है खड़ाक अं आप लाया आ बाकी जरा सारा अं तैयार किया घरों मतलब पेटी टीन भड़ोले का करके आप रटा ला के इनू आप बनाया वा सारा ही जरा टोटली आ लकड़ है कोई ज़्यादा इलैक्ट्रॉनिक नहीं है सिर्फ देसी तो देसी जुगाड़ ला के अं आप जी तैयार की आ परली चक्की आ तुम दिखा दा उन्होंने इतने ना बोतल कट के लाई आपसी की बोतल कट के लाई आ बिल्कुल देसी जो तजर्बे आ सब कुछ अपना जान दिमागी तजर्बा चक्की चक्की कम की करती है ये भी आटा पीती जी मक्की का आटा पीती है ये डंगर का वंड भी तैयार कर दी बहुत वधिया स्पैशल रखी आ वंड च लोग कोई वडेवे लै आता वा कोई होर चीज़ा निक्किया मोटिया खाल इस करके अं झाटा नहीं पीते बंद भी इस कोई सह आ सकती है पानी की गल की जाए पानी जो है वा ये पानी किस तरह काम करता है पानी है जोड़ा यो चक्की चला रहा वा यो जो इदा का ही सारा सिस्टम इदा का तजर्बा इदा की तर्ज यही चक्की चला रही है इतने ध्यान तुम थले ना देिए यो सब कुछ चला रही है इदा ही पानी यो तर्ज सब कुछ तुम दिखावे जो पखे से बजना यो पानी इन्नी स्पीड यू स्पीड ना पखे से बजना जो पखा घूमना कड़ी मुड़ी तो पखे के थले भी जो देसी जुगाड़ एडे एडे छोटे छोटे पत्थर लाए आ भी जिन्होंने किसी बैरिंग की लड़ नहीं है वो बै पत्थर से पत्थर चल के तो फिर जोड़ा वा आटा तैयार हों ये पानी की स्पीड लगभग 100-150 से होगी स्पीड गड्डी तो वह तेज़ है बहुत तेज़ है अं मतलब इतने क्विंटल का पत्थर अच्छ सुटते हैं ना ये और बड़ी दूर जाके निकलूगा उत्थे जाके जोर घट जूगा इतों बहुत जोर आ बंदा ये अगे कख भी नहीं बहुत ये दूर लै जूगा जे तो चीज़ पल्ले बने उ देसी जुगाड़ लाया मैं थले माड़ी मोटी चुबक के टोटे लैके ना तो उन्होंने सीमेंट के नाल इदा फिट किया क्योंकि साढ़े कोई कीमती चीज़ा सब्बलां कोई छैनियाँ ये थले डिग पैंदियां हन वह बाद लभदियां नहीं बहुत नुकसान होंदा जिहदा करके फिर तजर्बा आया मन च फिर अं लोहे की जी कट के चुबक लाई एक हुण जिहड़ा वा कोई चीज़ डिग ते पैंदी आ पर जदों कितें नहर बंद हुई आ अं कढ़ लैंदे आ उत्थे दी उत्थे रहिंदी आ चुबक नाल जुड़ जांदी बिल्कुल तुसीं वेख सकदे हो कि इह जिहड़ा देसी तरीके दे नाल जिहड़ी देसी चक्की हैगी आ उस दे नाल जिहड़ा आटा तैयार किया जा रहा चाहे दस्सिया जा रहा कि जिहड़ा चमकौर सिंह हैगा वा उसके वालों आप ही सारा समान जिहड़ा सी तैयार किया गया सीगा देसी तरीके दे नाल अपने घर के पीपा कट के उसका जिहड़ा बंबू जिहा बनाया गया तो नाल ही देसी तरीके दे नाल ही एक लकड़ का सहारा लैके इस दे नाल किया जा रहा होर भी सांझ पाउंदी गल करदे आ चमकौर जी ये दस दिओ जी जे गल की जाए किन्नियां कि जिहड़ियां चक्कियां ने इस इलाके दे विच हैगियां ते वाहिगुरू अजे ते साडे पिंड च ही ज़्यादा मेन इहो ही आ कुछ उत्थे होणगियां धारिया वाले कुछ होर दोई तिन्नी थाई सरकार ने मतलब बंद हो गईयां ज़्यादातर कारागिरी पक्षों ज इन्हां च इनकम घट ही इन्हां दो तिना चांसा करके ज दुनिया जिहड़ी ही तां वल ज़्यादा तुर पई भी जिहड़ा सौखा काम ही सुच नप्पिआं काम चले तो फिर जिहड़ा लोग सौखे बने चल पे तो जिथे बहुत भारा काम आ 30-35 किलो की खरासी आ जी फटा जिन्हों कह सकते हैं अं मतलब देसी जुगाड़ ला के लकड़ का तैयार किया इनू 30-35 किलो दिन कम से कम 15-20-25-30 हज़ार दिहाड़ी का चुकना पैंता वा पानी के तुम पता फिर ज़्यादा भारा काम है इस करके लोग इधर जोड़ा वा घट तुर रहे जो गल की जाए कहा जाता भी इतने अंग्रेजों का पहला गोदाम होंदा सी इतने 10-12 चक्कियां होंदियां सन वो चक्कियां भी हैगियां कि बिल्कुल खत्म हो चुकी वो भी चक्कियां ये भी मतलब इदा ही जिदा अं तुम पिछले फोटो वेख के आए जे इतने बहुत सुनसान पिया ही ढठा सब कुछ ढठिया ही बंजर होइयां सी ते इत्थे भंग सरकड़ा सब कुछ उगा बहुत जिदा परले बने उगा वा तो इन्हों मतलब अं जरा आबाद करता वा दो तीन साल की मेहनत के नाल हूँ जड़िया परलियां वा वह भी हौली हौली अं जो लोग सहयोग देंगे तो अं उन्होंने भी चलावे जे आटे की गल की जाए तो आटा कि लाभदायक हैगा वा जिस तरह दूजी चक्कियां की गल की जी बिजली ना चलदियां ने उन्होंने आटा ज्यादातर गर्म हो जाता अं वेखो जी वाहगुरू उन्हें भी पैसे लाए आ उन्हें भी कमाई चक्कियां की खानी आ वह भी रोटी के बदले हर कोई करता वा अं किसी की गल निंदण जां सलाउण वाली नहीं करते बस अं ये कह सकते हैं कि तुम वेख सकते जो आटा कणक डायरैक्ट डिगदी आ तो डायरैक्ट आसा पीसदा वा इतने कोई आटा छानने वाली छाननी
जां कोई इस सूजी कढ़न वाला जगाड़ कुछ भी नहीं लाया। इहदी जिहड़ी भी ताकत आ नाले ठंडा वाट आ इहदी ताकत इहदे विच बरकरार रहिंदी आ। बिल्कुल तुसीं वेख सकदे हो कि इस एरिए दे विच होर भी तीन तो चार चक्कियां हैगियां ने, लेकिन वो चक्कियां नूं सुरजीत नहीं किया गया। तो इस नौजवान ने इस चक्की नूं बड़े मेहनत दे नाल अपने बापू की सहायता दे नाल आस पास के लोगों की सहायता दे नाल इस चक्की नूं जिहड़ा वा दुबारा तो सुरजीत किया गया। उस दे नाल ही भी गल कही हैगी है कि इस जगह पर होर भी तीन चार चक्कियां हैगियां ने जिहड़ियां जेकर से लोग जिहड़े हैगे ने जे हलका दे निवासी जिहड़े हैगे ने साथ देण तां चक्कियां नूं भी सुरजीत किया जाता। मेरे नाल कुछ पिंड दे लोग भी हैगे ने, उन्हां नाल गलबात करन दी कोशिश करदे आं भी वह की कहना चाहते हैं ये चक्कियां जिहड़ियां ने किस तरह काम करदियां ने, उन्होंने जो लोग है पिंड के उन्होंने भी गलबात करने की कोशिश करते हैं। पापा जी दस दिओ जी तुम इस पिंड के है हो इतने किनिया चक्कियां है जो पूरा इलाका वा इतने पहला की होंगे साड़ा पिंड सारचूरा जी तो इतने नेड़े आते अं इतों आटा भिंदे निके होंगे भी इतने 12-13 चक्कियां चलदिया होंगे गई अंग्रेजा टाइम से तो उस सारे मेरे खंडन हो गई हूँ इन्होंने फिर दोबारा चालू की 3 चक्कियां टाइम चल दिया ने बहुत वाइया पहले गोदाम होया करता गोदाम होंगे इतने ट्रकों का कणक आँदी जी ज्वार आनी उन्होंने फिर आटा पीपी बेचना जिदा मतलब मात्र लोग गरीब लोग 2-4 किलो 20 किलो 10 किलो लै जाने दुकाना उन्हें खड़ते रहे इतों आटा। हाँ जी इस तरह चल की जाए तो होर इस जिले के कि चक्कियां है कि जगह है इतने अलीवाल है जी वो भी खंडन हो पे नहीं चल दी है यही चल दी 3 चक्की चल दी इस टाइम। हाँ जी नहर की गल की जाए तो यह जी नहर वा ये नहर हैगी कि पानी सौ ये नहर इस तरह लाहौर जाती है जी। हाँ जी गां पाकिस्तान पानी चल जाता वाधा पानी पानी हाँ जी जिन्ना मतलब इतने लोड़ वरत्या जाता वा कोई खेतों दिता जाता वा बाकी गांह चला जाता पानी। इस वक्त असं उस नहर के कंडे के उपर आ चुके हैं जितों जड़ा वा पानी जड़ा वा चक्कियों के उपर वजदा वा तो चक्कियों के उपर पानी वजन के नाल ही एक जड़ा वा पूरा जड़ा विच लगाया गया वा जड़ा वो भी देसी ढंग के नाल तैयार किया गया चमकौर सिंह वालों मेरे नाल है गलबात करने की कोशिश करते फिर तो चमकौर जी दस दौ जी जो पानी वजदा वा इतने 3 जगह बनिया हुई ने कि जगह बनाया तुम ये 4 जगह बनिया हुई वा 4 मतलब चक्कियां चल सकदियां हुण जिहड़ी अं बंद करके चक्की खाली आ उहदा मतलब अं पखा वेख सकते हैं भी जिदा दस छड्या तुहानूं भी जिवें चलता इहदा सारा सिस्टम मैं आप तैयार किया लक्कड़ की आ लक्कड़ दे छोटा जिहा इक लोहे का मतलब लठ पाई हुई आ थले जिहड़ा बिल्कुल देसी तैयार आ जो अं वेख नहीं सकते बहुत विच नप्या हुआ उन्हें ही सब कुछ चलनी वो इदा खलोता हुआ बिल्कुल बड़ी लाइनमेंट नाल उहनूं मतलब काबू किया वा पत्थर ते पत्थर चल के फिर इन्हू तैयार करता क्योंकि अं पानी के बैरंग से कोई चला नहीं सकते सिर्फ पत्थर भी थले भी पत्थर उत्ते भी पत्थर उदू उत्ते भी पत्थर सिर्फ पत्थरों का लकड़ का मसा लोहे का काम आ बाकी जरा अं तजर्बा थोड़ा बहुत किया वा जो भी सब कुछ देसी किया वा जो हो सके तो अं गां गां करांगे भी तरक्की के तौर पर जो कोई सानू सहयोग दे तो इन्हों नवे तरीके जो अं सुरजीत करांगे। चक्कर की गल की जाए तो चक्कर कितनी स्पीड में घूमता वा कितनी गति में घूमता है ये चक्कर बाबा जी थल्लों तो बहुत तेज़ हों उ जाके बैलेंस बन जाता चक्की मतलब जोर पैंदा वा तो चक्की हौली आटा पीती है बहुत हौली चलती है बहुत तेज़ नहीं चलती है ता ही आटा ठंडा होंदा थलड़ा जिहड़ा पत्थर आ वो बिल्कुल पानी दे विच आ स्पीड भी कंट्रोल किया जा सकता इहदी स्पीड नूं नहीं भाई कंट्रोल किया जा सकता सिर्फ अं इन्ना बैलेंस बनाया भी थल्लों बहुत तेज़ आए उत्ते जाके जिहड़ा बैलेंस अं प्ले रखी थोड़ी जी भी उत्ते जाके तो चाल घट जाए गति जिहड़ी गति आ वह थोड़ी जी घट सके पिछों जिन्ना चिर पानी आउंदा उन्ना चिर चक्की चलती रहूगी भावें जो मर्जी करिए बंद नहीं कर सकते इन बंद करने लिए तुहानूं दस्सिया 35 फुट का 35 किलो का जिहड़ा फट्टा थल्ले नप्पणा पैंदा वा तो उन्होंने चुकना पैंता वा जो भी इन बंद करनी या चलानी यद गल कर मान के चलो भी यदा सोचा जो 35 किलो का वा चक्की जो चक्कर बनाया गया वा ये चक्कर लोहे का बनाया गया कि जो पत्थर का तैयार किया गया चक्कर लोहे का वा भाजी बनया ये पहला कि पुराने जमाने चलो लोग दसते हैं कि वेखिया जी उम्र थोड़ी आ उदों लक्कड़ दे ही होना ही जोड़ा वा छोटे छोटे लोहे के टुकड़े ला के लोहे का तैयार किया। बिल्कुल तुम देख सकते हो कि चमकौर सिंह जिन्होंने दसिया कि ये जड़े पत्थर के जड़े बनाए गए जो पहला इतने जो चक्कर होंगे वो भी पत्थर के होंगे लेकिन उन्होंने वालों हूँ लोहे का तैयार किया गया वा पहला लकड़ के होंगे सके उस तो बाद हूँ जो इन्होंने जो चक्कर तैयार किया गया लोहे का तैयार किया गया जिसके उपर जो पानी जो पूरी तेजी वजदा वा तो जो ये थलों घूमता तो उपर जे जे पूरे जड़े है जो पत्थर के है घूमते हैं जिस जिस जरा आटा वा वो चंगी तरह के पीसा जाता कैमरा परसन कवलजीत सिंह अवतार सिंह सुरखाब टीवी गुरदासपुर।